भले मजदूर की है औलाद के जिगी धमनी में, बजाए खून के है फौलाद। है ये मजबूर नहीं, भले मजदूर की है औलाद के जिगी धमनी में, बजाए खून के है फौलाद। जो बुड़बक दिखलाना इसे चाहे इसकी औकात, उसे दर्शन देता है इसके अंदर का जल्लाद। सब सरताजों के छू मंतर सर से ताज करेगा मालिक, यही एक हुक्म का इक्का, बाकी कच्चे सब नाबालिग, सब पे राज करेगा मालिक। बैठ गई अरे रोहित बैठ गई।